हाय। आज हम करने वाले हैं मेकअप थेरेपी मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि मेरी तबीयत 3-4 दिन से बहुत ख़राब है। मेरे गले में बहुत दर्द है, बोलना भी मुश्किल हो रहा था। आज तो मैं जैसे तैसे बोल पा रही हूँ। तो मैं अपने कमरे में पड़ी हुई थी, कुछ कर नहीं रही थी। अजीब सा एक अजीब सा एक अजीब सा लग रहा था। तबीयत तो एकदम ऐसे चुटकियों में ठीक नहीं हो सकती, मगर एक चीज़ है जो चुटकियों में ठीक हो सकती है, वो है शक्ल। और हम वो करेंगे आज हमारे इस प्यारे मेकअप से। एक भी रिकमेंडेशन नहीं दूंगी, नहीं दिखाऊंगी कौन सा प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि मुझे किसी ने ऐसे पीआर वीआर भिजवाया नहीं है। और हाँ, गलती से अगर दिख जाए तो कोई नहीं, मैं इतना झमेला नहीं कर सकती कि ओह ये दिखे ना या ये दिख जाए। हम बस शांति से चुपचाप बिना कुछ सोचे समझे यहाँ पे सजेंगे और खुद को बेटर फील कराएंगे। सेल्फ लव, ट्रू लव। उससे पहले मैं लॉजेंजेस खा लूँ। चलिए शुरू करते हैं। 4:15 या 4:30 हो रहे हैं। 5 बजे से अंधेरा होना चालू हो जाएगा। तो इतना क्रूशियल टाइम मैंने ढूंढा है अपनी वीडियो शूट करने के लिए। इतना क्रूशियल टाइम, सुबह से धूप निकल जाती है 7-8 बजे से, तब से लेके अब मुझे होश आया है। नाइस, एटलीस्ट आया तो।